الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. محترم علماء کرام، دینی بھائیو اور اسلامی ماؤں اور بہنوں، آج کی اس ملاقات میں، اس مجلس میں مختصر سے وقت میں ایک اہم مسئلے کی طرف توجہ دلانی ہے. ایک ایسا مسئلہ جو سماج کا مسئلہ ہے، ہر دور کا مسئلہ ہے، اور لگ بھگ ہر گھر کا مسئلہ ہے، اور وہ ہے اولاد کی دینی تربیت. وقت کی ایک اہم ضرورت ہے. اولاد اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی دولت ہے. دنیا کی بہت کم نعمتیں ایسی ہیں کہ جن کی طلب انبیاء علیہم السلام نے کی، اللہ تعالیٰ سے مانگا ہے، اور جو دعائیں انبیاء علیہ السلام نے دنیا کی نعمتوں کے سلسلے میں کی ہیں، ان میں کی ایک نمایاں دعا اولاد کے طلب والی دعائیں ہیں. حضرت زکریہ نے دعا کی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی. آپ انبیاء علیہ السلام کی دعاؤں میں دیکھیں تو گنی چنی جو دنیا کی دعائیں ہیں، دنیاوی نعمتوں کی جو دعائیں ہیں، ان میں اولاد کی ایک دعا ہے. لیکن یہ بات سمجھنے کی ہے کہ انبیاء نے اس نعمت کا مطالبہ کیا، اللہ کے سامنے دعا کی، تو اسے محض اپنی دنیا کے لیے نہیں طلب کیا، بلکہ اپنی دنیا کے ذریعے اپنی آخرت کمانے اور اپنے بعد نیکی کا، خیر کا سلسلہ باقی رکھنے، جاری رکھنے کے لیے اس کا مطالبہ انبیاء علیہ السلام نے دعا کی شکل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کیا تھا. حاضرین گرامی، اس حوالے سے سب سے پہلی بات جو آپ حضرات اور خواتین کے سامنے مجھے کہنی ہے، رکھنی ہے، وہ یہ کہ آپ حضرات اور خواتین اس حقیقت کو یاد رکھیں، یہ اولاد دنیا کی بہت بڑی نعمت بھی ہے، یہ اولاد ہماری اور آپ کی بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے. یہ جس قدر زیادہ ہم اور آپ کو پسند ہے، اسی قدر زیادہ مجھ اور آپ سے اس کے سلسلے میں حساب و کتاب لیا جانے والا ہے. ہمیں اپنی دنیا کے اندر اپنے بعد اپنی نیک نامی کو باقی رکھنا ہو، یا ہمیں آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس کامیاب اور کامران ہونا ہو، ہر دو صورت میں ہم اور آپ کو اپنی اولاد پر محنت کرنی پڑے گی، اپنی اولاد کی طرف توجہ دینی پڑے گی. سبحان اللہ، قرآن مجید کے جو الفاظ ہیں، جو کلمات ہیں، بڑے جامع کلمات ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةً، تم یہ جان لو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہیں، یہ تمہارا امتحان ہے، یہ تمہارے لیے فتنہ ہے، اس کے ذریعے تمہارا امتحان لیا جا رہا ہے. یہ صرف نعمت نہیں کہ جس کے حصول پہ میں اور آپ خوش اور مطمئن ہو جائیں، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھ پر اور آپ پر بہت بڑی ذمہ داری ہے جو ڈالی گئی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حقیقت کو یاد دلاتے ہوئے فرمایا،
कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयती, तुम में से हर एक आदमी जिम्मेदार है और उससे उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल किया जाने वाला है, उसका हिसाब लिया जाने वाला है। इस हिसाब किताब के मामले को हम और आप इस हैसियत से देखें कि नबी अलैहिस्सलाम ने घर के सरपरस्त बाप की जिम्मेदारी गिनाते हुए कहा, वर्रजुलु राइन फी अहली बैती, आदमी अपने घर वालों का जिम्मेदार है, व मसूलुन अन रईयती, और उससे उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाने वाला है। देखिए नया जमाना है, नया लोगों का जहन है और बदलते रहते हैं लोग, नए नए अफकार को कबूल करते हैं, नए नए नजरियात को कबूल करते हैं। एक नया जहन ये है कि नहीं, बच्चों को आजादी होनी चाहिए। कितनी आजादी होनी चाहिए कि औलाद को वालिदैन अपने तजर्बे की रोशनी में सही चीजें सिखाने से ज्यादा औलाद अपने आप को औलाद की वालिदैन अपने आप को औलाद की खादिम बनाना पसंद करती है। बच्चे की ख्वाहिश के मुताबिक उसको खिलाना, उसको पहनाना, वो जो गेम खेलना चाहे, वो जहां वक्त गुजारना चाहे, समझते हैं कि बच्चे की सही तरबियत या वालिदैन अच्छे वही हैं जो बच्चे की हर ख्वाहिश को पूरी करते हैं। और इसी का नतीजा है कि जब वो बुलूगत की उम्र को पहुंचते हैं, तसव्वुर ये है कि वो अगर लड़के लड़कियों की दोस्तियां भी करता नहीं, उसको होना चाहिए, वालिदैन को उनको छूट देनी चाहिए, इजाजत देनी चाहिए। और बड़े फख्र के साथ कहते हैं शादी की बात, कि बच्चा जहां पसंद करेगा वहां करेंगे। याद रखें, इस्लामी शरीयत ने शुतरे बेमुहार या बेलगाम घोड़े की तरह अपनी औलाद की तरबियत करने या उनको इस मिजाज का हामिल बनाने से रोका है। आप देखें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औलाद की तरबियत के सिलसिले में रोजे अव्वल से जो सबक सिखाया था, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इसका अमली नमूना मेरे और आपके सामने पेश कर रहे हैं और बतला रहे हैं कि बाप बाप होता है चाहे बेटी शादी शुदा हो चुकी हो, बाप बाप होता है चाहे बेटे का निकाह हो चुका हो, वो किसी और की जिम्मेदारी बन चुकी हो, तब भी बाप को बहैसियत बाप अपने बच्चों पर वो नजर वो गिरफ्त रखनी चाहिए। ये जुल्म नहीं, इसमें ज़ियादती नहीं, इसमें उनकी जायज आजादी में किसी किस्म की दखल अंदाजी नहीं, लेकिन शुद्र बेमहार बेलगाम घोड़े की तरह छोड़ देना और तरबियत का ये तस्वूर कि उनको पूरी आजादी दे दी जाए, इस्लाम की नजर में ये बच्चों की तरबियत नहीं है, ये बच्चों को बिगाड़ने की इब्तिदा होती है। ये बात याद रखें। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सीरत से आप ये देखें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफर में मैं आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास एक हार जो किसी से मुस्तआर लिया है, आरियतन लिया है, वो मौजूद होता है, वो गुम कर बैठती हैं, वो गुम कर बैठती हैं। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफर दौरान सफर यह वाकया पेश आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला देती हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं काफिले को रोक लेते हैं ताकि वो हार तलाश किया जा सके, वो हार तलाश किया जा सके। इसी असना में नमाज का वक्त हो जाता है और लोगों के पास वजू करने के लिए पानी नहीं होता। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को पता चलता है कि काफिले के सफर न करने की या नहीं निकलने की वजह हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का हार गुम जाना है। हजरत अबू बकर सिद्दीक आते हैं, हजरत अबू बकर जब घर कमरे में जब खेमे में दाखिल होते हैं, देखते ये हैं कि हजरत आयशा बैठी हुई हैं, नबी अलैहिस्सलाम हजरत आयशा के पैर पे सर रखे सो रहे हैं, जानों पे सर रखे सो रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब का तकाजा है कि जोर से डांट नहीं सकते, डपट नहीं सकते। हजरत अबू बकर सिद्दीक अपनी जबान और अपने हाथ दोनों से काम लेते, कहते हैं हबस्तिन्नस वल अम्मा, ऐ आयशा तुमने लोगों को रोक लिया ऐसे मुकाम पे जहां पानी नहीं, और अपने हाथ से उनकी कमर में ठोसनी मारना जिसे कहते हैं वो लगाते, ये बताने के लिए कि बाप की हैसियत से शादी करके नबी की बीवी बना दिया है लेकिन फिर भी एक बाप की हैसियत से तरबियत का अपना फर्ज निभा रहा है। मैं जो बात आपको बताना चाहता हूं वो ये कि ये बात याद रखें कि इस्लाम हम और आपको सिखाता है कि बच्चों की अच्छी तरबियत करना और जब तक अल्लाह ताला ने ताकत दी है उन पे निगरानी रखकर उनके भले के लिए उनके साथ बेहतर सुलूक करना, इस्लाम की नजर में एक मोमिन की ये बड़ी अहम जिम्मेदारी। और आज
ہم نے اولاد کی تربیت کی جو بات کی ہے، میں اس حوالے سے کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ ہم اور آپ آج اصلاح معاشرہ کے سلسلے میں بڑے پروگرام کرتے ہیں. ہم اور آپ یا دین کے نام پر جو جمعیتیں جماعتیں بر صغیر ہند و پاک کے اندر قائم ہیں یا اس کے علاوہ بھی، وہ ساری جمعیتیں نوجوانوں کے بگاڑ پر، نوجوانوں کے سدھار پر، تعلیم بالغاں پر، بچوں کی تربیت پر، یہ مستقبل، ساری کوششیں، پوری محنت کر رہے ہیں. آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے. بات چاہے پروگراموں کی ہو، بات چاہے تنظیموں کے انتظامات کی، ان کے اپنے پروگراموں کی ترتیبات کی ہو، یہ ساری کی ساری اصل میں وقت گزر جانے کے بعد کی جانے والی محنتیں ہیں جو کبھی ثمرآور ہوتی ہیں، کبھی مفید ثابت ہوتی ہیں اور کبھی وہ مفید ثابت نہیں ہو پاتی. ہونا کیا چاہیے؟ یہ ہوتا یہ ہے کہ وقت گزر جانے کے بعد ہم معاملے کو سدھارنا چاہتے ہیں. طریقہ ہونا کیا چاہیے؟ یہ بچے جب بچے رہیں، یہ اولاد جب چھوٹی رہے، یہ بچے جب ابھی اپنے آپ کو پہچاننے، اپنے گھر بار کو پہچاننے، اپنے معاشرے کو پہچاننے کے مرحلے میں آئیں، اس وقت ان بچوں پر محنت کی جانی چاہیے. ہمارے پاس بلوغت سے پہلے سب بچے ہوتے ہیں، تو اس معنی میں بچے ہیں کہ ان کو کچھ نہ کہا جائے، ان کو ٹوکا نہ جائے، ان کو کچھ سکھایا نہ جائے، بتایا نہ جائے، اور اگر بتایا جائے وہ نہ کریں تو ان کا محاسبہ نہ کیا جائے. یہ ہمارے پاس تصور ہے. اور جب ہم سکھانا شروع کرنا چاہتے ہیں، اس سے پہلے وہ دنیا سے، وہ ٹی وی سے، وہ موبائل سے، وہ اپنے اسکول کے ساتھیوں سے، وہ گلی محلے کے لڑکوں سے، وہ پتہ نہیں کہاں کہاں سے بہت ساری چیزیں پہلے سے غلط سیکھ چکا ہوتا ہے. اب ہم صحیح چیزیں سکھانے کے لیے جائیں گے تو بچہ کہاں سے سیکھ پائے گا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کی تربیت ان کے بچپن میں، ان کے لڑکپن میں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو ان کی اس عمر میں سنبھالا ہے جس عمر میں وہ سیکھنے کے قابل تھے. میں دو مثالیں صرف آپ کے سامنے ذکر کروں. ایک حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مثال، بڑی مشہور حدیث ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں نو عمر لڑکے ہیں، نو عمر لڑکے ہیں، لڑکپن کی عمر سے ابھی آگے بڑھ رہے ہیں، اللہ کے نبی کے ساتھ اونٹ پر پیچھے سوار ہیں. اللہ کے نبی کہتے ہیں، یا غلام انی اعلمک کلمات، اے بچے، اے لڑکے، میں تجھے کچھ باتیں سکھاتا ہوں. احفظ اللہ یحفظک، تم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھو، اللہ تمہیں یاد رکھے گا، یا تم اللہ تعالیٰ کی حفاظت کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا، یعنی اللہ کے حقوق کی حفاظت کرو، اللہ تعالیٰ نے جو احکام اور فرامین آپ کو دیے ان کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. احفظ اللہ تجد ہو تجاہک، تم اللہ تعالیٰ کے ان تقاضوں کو پورا کرو، تم اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے پاؤ گے. اذا سألت فاسأل اللہ، جب مانگو تو اللہ سے مانگو. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، جب مدد طلب کرو تو اللہ سے مدد طلب کرو. ایک لمبی تعلیمات ہے جس میں ایمان، عقیدہ، اللہ سے تعلق اور اللہ تعالیٰ سے کی زندگی، انسان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی کس قدر ضرورت ہے، اس لڑکے کے ذہن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی عمر میں بٹھا رہے. آج اسی طرز پر اگر ہم اپنے بچوں کی تربیت کریں گے، ہمارے بچے بھی اسی دیندارانہ مزاج کے ساتھ پروان چڑھیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ کے ربیب، آپ کے پروردہ حضرت عمر دسترخوان پہ بیٹھے ہیں، اور دسترخوان پہ بیٹھے ہوئے وہ خود اپنا واقعہ بیان کر رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کے ساتھ میں کھا رہا تھا. وکانت یدی تطیش فی الصحف، وہ جو برتن تھا، برتن میں میری طرف رہنے کے بجائے دسترخوان پر میرا ہاتھ جو ہے کبھی ادھر کبھی ادھر، جیسے بچے ہوتے ہیں اپنی پسند کی چیز کہیں بھی رہے اٹھانا چاہتے ہیں، یہ آداب دسترخوان کے آداب کے خلاف تھی بات. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو ان کو سکھلایا، کہا یا غلام، اے بچے، سم اللہ، بسم اللہ کہو، وکل بیمینک، اپنے دائیں ہاتھ سے کھاؤ، وکل مما یلیک، ادھر ادھر ہاتھ مارنے کے بجائے دسترخوان میں جو حصہ، برتن کا جو حصہ تمہارے قریب ہے وہاں سے کھاؤ. اللہ کے نبی نے سکھلایا. یہ نبی کا اسوہ ہے کہ بچوں کو ان کے بچپن سے آگے ان کے لڑکپن کے مرحلے میں سکھانا چاہیے.
आज औलाद की तरबियत का मामला खटाई में है, हम दुनिया में इनकलाबात की बात करते हैं। आज हम अपने औलाद को वक्त रहते संभालना नहीं चाहते, लेकिन इस्लाह मुआशरा की बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें करना चाहते हैं। आज हम अपने बच्चों को उस वक्त जब वो सीखना चाहते हैं या सीख रहे होते हैं उस वक्त सिखलाते नहीं हैं, लेकिन हम जमातों तंजीमों की तरफ से सालाना प्रोग्राम बनाते हैं कि समर कैंप होना चाहिए, फलां होना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूं कि ये ना करके वो करना, दरअसल वक्त गुजर जाने के बाद मेहनत करना है या शाम के गुजर जाने के बाद लकड़ी लकीर पीटना जिसे कहते हैं, ये वो वाला मामला बन जाता है। हाजीने गिरामी, आप ये बात याद रखें, बचपन की जो तालीम होती है ये बड़ी अहम होती है। और मैं खास तौर पर ये बात बताना चाहूंगा, एक बड़ा ही गलत जहन हमारे समाज के अंदर है, वो जहन ये है कि अगर बच्चे को आलिम बनाना है तो शुरू से बच्चे को कुरान पढ़ाना चाहिए, आदाब पढ़ाना चाहिए, नाजिरा पढ़ाना चाहिए, दुआएं याद करवानी चाहिए, सब सारी दीनी तालीम दीनी तरबियत ये सब उस बच्चे के लिए हैं जो बच्चा आगे बढ़कर आलिम हाफिज बनना है वालिदैन के प्लान के मुताबिक। लेकिन यही बच्चा अगर आइंदा चलकर उसे डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, या किसी कारोबार में लगा के कारोबारी बिजनेसमैन बनाना है, या उसे किसी और रुख पे लगाना है, तो वालिदैन समझते हैं कि यह तालीम उसका हिस्सा नहीं है। बहुत गलत समझते हैं आप। हर बच्चा मुसलमान पैदा होता है, हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, उस फितरत की मारिफत और उसकी शनाख्त और उसकी पहचान उसके अंदर हमेशा बाकी रहे, इसकी फिक्र करनी चाहिए, वरना यही वालिदैन की बेरुखी बच्चों को बर्बाद कर देगी। जैसे बाज वालिदैन यहूदी बना देते हैं, बाज वालिदैन नसरानी बना देते हैं, बाज वालिदैन मजूसी बना देते हैं, यानी वो जैसे होते हैं वैसे बना देते हैं, उसी की एक शक्ल ये भी है कि जो वालिदैन दीन से ना बलद होते हैं, जो वालिदैन दीनी मसाइल से ना आगाह होते हैं, वो अपने बच्चों को भी अपने ही जैसा बनाना चाहते हैं। याद रखें आप, दीन की बुनियादी तालीमात फर्ज़े ऐन है हर मुसलमान पर, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, बाज़ अहले इल्म इस हदीस को साबित है करार दिया, हसन करार दिया का, हर मुसलमान पर इल्म की एक मकदार फर्ज है, इतनी मकदार जिससे उसे अल्लाह की मारिफत हासिल हो, नबी की मारिफत हासिल हो, इस्लाम की मारिफत हासिल हो, यानी अल्लाह की पहचान हो, अल्लाह के हुकूक उसे मालूम हो, नबी अलैहिस्सलाम की पहचान हो, नबी के हुकूक क्या है उसे मालूम हो, उसे इस्लाम की बुनियादी और वाजिबी तालीमात जिससे उस पर आयद होने वाले हुकूक फराइज और वाजिबात का पता हो, इतनी मालूमात का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। आप अपने बच्चे को इस हैसियत से पहले मुसलमान बनाइए, फिर उसके बाद आप जो चाहे उसको बनाइए। ये जो तकसीम हमने करके रखी है, मदरसे वाले बच्चों की तरबियत अलग और बकिया दुनिया के दीगर मैदानों वाले बच्चों की तरबियत अलग, ये कोई सही तरीका नहीं है। हर बच्चे को बुनियादी तालीम मिलनी चाहिए। और मैं आपको बताऊं, ये जो तालीम बचपन में दी जाती है, अगर बचपन में सही तरीके से इस्लाम तौहीद रिसालत आखिरत अखलाकियात हलाल हराम और उससे आगे अल्लाह ताला के अहकाम की ताजीम, अल्लाह ताला के दीन के शाइर का एहतराम, ये सारी चीजें अगर बच्चे के अंदर पहले ही डाल दी जाएंगी ना, वो बच्चा दुनिया के किसी भी मैदान में जाए, ये बुनियादी तालीम हमेशा उसके साथ रहेगी और अल्लाह के फजलो करम के बाद उसके दीन व ईमान की हिफाजत का सबब बन जाएगी। शायर ने इसी हकीकत को याद दिलाते हुए कहा, मकतब का सबक जहन में महफूज है अब तक, मकतब का सबक जहन में महफूज है अब तक, मुझ पर नहीं होता है असर और किसी का। आप ये बात याद रखें, बच्चों का जहन खाली होता है अगर आप बचपन में पहले पहल अल्लाह की मारिफत, नबी की मारिफत, दीन की मारिफत, दीनी मिजाज, दीन पसंदी, ये चीजें बच्चे के अंदर पहले ही उतार देते हैं, तो फिर बच्चे के लिए तरबियत पाना और दीन पे अमल करना आसान हो जाता है। आज हमारा मसला यह है कि खाली उस जहन बच्चों के दिमागों को हम पहले खुराफात से भरते हैं या भरने का मौका दे देते हैं, हम खुद भरते हैं। अगर हम अपने घर में गलत तरबियत का माहौल रखे हो, हम खुद भरते हैं,
और अगर नहीं करते हैं, हम खुद नहीं भरते हैं, कम से कम जमाने के हवाले, दुनिया वालों के हवाले, कभी सड़क के, कभी स्कूल के, कभी जो है खानदान के ऐसे बच्चे जो खुद दीनी मिजाज नहीं रखते, ऐसे बच्चे इनके हवाले कर देते हैं कि बच्चे वहां से सीखें, या फिर टीवी कल्चर, मोबाइल कल्चर, इंटरनेट की दुनिया ऐसे हवाले कर देंगे, बच्चा पहले अपने अंदर कबाड़ा भर ले और फिर उसके बाद हम कहते हैं उसकी तरबियत नहीं होती, उसकी इसलाह नहीं होती, बच्चे के अंदर नमाज का शौक नहीं, दीनदारी का मिजाज नहीं। कैसे हो सकता है? एक प्याला अगर खाली हो तो आप भर सकते हैं उसके अंदर, जो पहले से भरा हुआ उसके अंदर आप क्या भर पाएंगे? आपको खाली करना पड़ेगा। और ये बात याद रखें, जो बात पहले पहल जाकर बैठती है, वो खैर की हो कि शर की हो, उसका निकालना सबसे मुश्किल काम होता है, उसका निकालना बहुत मुश्किल काम होता है। ये मसला हम और आपको अच्छी तरीके से याद रखना चाहिए। आज हमारे समाज और मुआशरे में यही मामला है कि हम और आपने बच्चों की तरबियत के मामले में ये मिजाज अपनाया हुआ है, ये सोच अपनाई हुई है, ये तरीका अपनाया हुआ है कि हम बच्चों की तरबियत नहीं करते, छोड़ देते हैं बच्चों को। अब बच्चे के अंदर क्या कुछ होता है? बहुत सारी चीजें वो मोबाइलों से सीख रहा है, बहुत सारी चीजें वो टीवी कल्चर फिल्मों से सीख रहा है, बहुत सारी चीजें गली मोहल्ले के जो दूसरे बच्चे हैं उनसे सीख रहा है, बहुत सारी चीजें वो जो स्कूल जिसमें वो तालीम हासिल करता है वहां से सीख रहा है, और बहुत सारी चीजें मेरी आपकी, हम वालिदैन की, हम सरपरस्तियों की कमजोरियां या हमारी गलतियां, हमारी कोताहियां, इससे बच्चा सीख रहा है। हम और आप इस तरफ तवज्जो नहीं दे पाते और फिर चाहते हैं कि बच्चा अच्छा हो जाए, बच्चा मुहज्जब हो जाए, तरबियत याफ्ता हो जाए। ऐसे कैसे हो सकता है? जो बीज हमने बोया ही नहीं है उस फल की उम्मीद रखना कहां से अकलमंदी की बात हो सकती है? हम कांटे बोए और उम्मीद फूलों की रखें तो कहां से हम और आपको फूल मिल सकते हैं? हम और आपको इस बच्चे की तरबियत करनी पड़ेगी, इन बच्चों को संभालना पड़ेगा, इन बच्चों को सुधारना पड़ेगा। नबी अलैहिस्सलाम ने इसीलिए बच्चों की तरबियत पर कितनी छोटी छोटी बातों में अल्लाह के नबी सल्लम ने तवज्जो दी। दो मिसालें मैंने हजरत इब्ने अब्बास और हजरत अम्र इब्ने अबी सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमाइन के बारे में दो मिसालें आपके सामने जिक्र की। आइए एक दो मिसालें और अहकाम की शक्ल में बताता हूं नबी अलैहिस्सलाम ने बच्चों की तरबियत के सिलसिले में क्या कहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुरु औलादकुम बिस्सलात इज़ा बलगु सबअ وَضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرٍ। जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं तो नमाज पढ़ाओ, नमाज पढ़ने का हुक्म दो। अपनी बच्चा अपनी खुशी से उससे पहले पढ़ रहा है, आप अपने साथ लेकर पढ़ रहे हैं या पढ़ रही हैं, बहुत अच्छी बात है, होना चाहिए। लेकिन 7 साल का हो जाए तो फिर नमाज पढ़ने का हुक्म देना चाहिए, और अगर 10 साल का हो जाता है लेकिन नमाज में कोताही करता है तो आप उसे मार कर तंबीह ही मार, वो मार जो तंबीह वाली होती है वो मारे आप। नबी अलैहिस्सलाम ने ये तरबियत, दीनी तरबियत का ये एहतमाम किया और अखलाकी तरबियत के सिलसिले में फरमाया, वफर्रिकु बैनहुम फिल मवाजिअ। जब बच्चे इतने बड़े हो जाएं जहां उनको नमाज पर आप सजा दे रहे हैं तो ये भी ख्याल रखें कि फिर उन बच्चों के बिस्तर अलग कर दें। सुभान अल्लाह, इस्लामी शरीयत किस कदर नजाकत का ख्याल रखते हैं। आज तो हमारे मुआशरे में ऐसा है कि दो मर्द दो औरतें या घर के सारे बच्चे एक ही साथ लेट जाएं, एक दूसरे कोई फर्क नहीं समझा जाता। आप बुरे नहीं होंगे, आपकी बदनीयती आपके बारे में कोई गलत तसव्वुर की बात बाद में है, अव्वल और आखिर ये नबी अलैहिस्सलाम की तरफ से हिदायत है जो बच्चों की अखलाकी तरबियत के लिए अल्लाह के नबी ने दी है कि बच्चों के बिस्तरों को अलग कर दिया जाए। जब वो एक उम्र को पहुंचते हैं, जब वो 10 साल के हो जाते हैं, उनके बिस्तरों को अलग कर दिया जाए। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। आप देखो कुरान मजीद की तालीमात और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस, इन दोनों को अपने सामने रखकर अगर आप देखो तो इस्लाम तो यही बताता है कि हर चीज बच्चा जब सीखने के मरहले में आए तो पहल आपकी तरफ से हो जानी चाहिए, आपकी तरफ से पहल हो जानी चाहिए, और यह पहल ऐसी होनी चाहिए कि खैर शर से पहले उस तक पहुंचे, बुराई से पहले नेकी अच्छाई उस तक पहुंचे, गुनाह की बातों से पहले नेकी की पहचान उस तक पहुंचे, खेल तमाशे कूद के खेल कूद से पहले बच्चे के सामने
जिंदगी के तई बुलंद अजाइम और मकसद की बातें उसके सामने आनी चाहिए। इस्लामी तरबियत का एक अमली नमूना हमारे और आपके सामने नबी अलैहिस्सलाम ने पेश फरमाया। और मैं ये पहलू भी आपके सामने जिक्र करना चाहूंगा, ये पहलू भी मैं आपके सामने जिक्र करना चाहूंगा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत में एक बड़ा ही अहम मसला है औलाद की तरबियत में वालिदैन का नमूना बनकर बन के दिखलाना। देखिए दुनिया का उसूल है, जो बात जबान से कही जाती है उसकी तासीर अगर 10 गुना है, चाहे कितनी ही मीठे लबो लहजे में कहें, कितने ही प्यार भरे अंदाज में कहें, 10 गुना आप उसकी तासीर बढ़ा सकते हैं बेहतर से बेहतर अंदाज में। आप खुद अपने किरदार से अगर बच्चों को सिखा सके, इसकी तासीर 100 गुना बढ़ जाती है, 100 गुना ज्यादा असरअंदाज होती। वालिदैन अगर खुद अमली नमूना बन जाएं तो बच्चे खुद ब खुद सीखते हैं, बच्चे खुद ब खुद अपनाते हैं, बच्चे खुद ब खुद अपनी जिंदगी में उसको ढालते जाते हैं। आप 10 मरतबा कहें तुम करो तुम करो तुम करो, बच्चे को कहें तुम नमाज पढ़ो तुम नमाज पढ़ो तुम नमाज पढ़ो, उससे ज्यादा बेहतर यह है कि घर की खातून, इसलिए कि मर्द तो मस्जिद आते हैं, बच्चे छोटे हैं घर में हैं, तो घर की खातून जब नमाज के लिए खड़ी हो तो लड़की हो तो अपने साथ, लड़के हो तो दाएं बाएं कहीं आगे जरा सा, उनको कहे चलो खड़े हो जाओ नमाज पढ़ो, आप भी नमाज शुरू कर रहे हैं वो भी नमाज शुरू कर रहे हैं, बच्चे ऐसे सीखते हैं। इसके मुकाबले में आप ये बात याद रखें, यह दुनिया का ज़ाबिता और उसूल है कि बच्चे अगर वालिदैन बिगड़े रहें और चाहे औलाद सुधर जाए यह मुमकिन नहीं है। अरबी शायर कहता है इदा कान रब्बुल बैत बिततबल ज़ारिबा फला तलूमन अल औलाद अला रक्सी, कि जब बाप को आप घर में तबला बजाते देखें, औलाद अगर नाच करने लगे रक्स करने लगे तो बच्चों को बुरा भला मत कहो, इसलिए कि औलाद अपने बाप को आइडियल करती है, अपनी मां को आइडियल बना के रखती है। ये औलाद का फितरी जज्बा है जो वालिदैन के तई उनके अंदर पाया जाता है। इसलिए हमेशा इस बात को याद रखें कि हम अपने आप को जब तक नहीं पेश करेंगे आगे बढ़कर, हमारे बच्चे उस नक्शे कदम पर नहीं चलते। इसीलिए अगर आपके अंदर कुछ गलत आदतें हैं भी तो पहले छोड़ना है आपको, अपने लिए खुद ही छोड़ना है, लेकिन कम से कम अपनी औलाद की नजरों में आने ना दें। कहीं ऐसा ना हो कि आपके छोड़ते छोड़ते आप छोड़ दें लेकिन उससे पहले आपका बच्चा कोई गलत आदत सीख ले। आज हमारे समाज में एक मामला है, बाप अपने बच्चे के हाथ से बाजार से बीड़ी सिगरेट मंगवाता है तो बच्चा बड़ा होगा और आप कहेंगे बीड़ी मत पियो, आप बोल पाएंगे नहीं बोल पाएंगे, और आपको उसके बाद उसे यह बोलने की जरूरत नहीं कि बीड़ी पियो, वो खुद जो बीड़ी पी लेगा सिगरेट पी लेगा, ये हमारे समाज की सच्चाई है। इसलिए वालिदैन इनको सबसे पहले इस पहलू पर तवज्जो देनी चाहिए, और ये पहलू भी मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। याद रखें तरबियत हम जब कर रहे हैं तो इस हकीकत को याद रखें, हमेशा तामीर जो होती है इस्लाह का जो काम होता है उसमें मेहनत ज्यादा लगती है, वक्त ज्यादा लगता है, तखरीब का जो काम है बर्बादी का जो काम है वो मिनटों में हो जाता है। यह हकीकत अगर आपको याद है तो फिर एक दूसरी हकीकत भी सुन लीजिए कि आज माहौल अतराफ व अकनाफ दुनिया के अंदर जो कुछ बच्चों के पास देखने को मिल रहा है सीखने को मिल रहा है, बनाने से ज्यादा बिगाड़ने वाली चीजें, दीनी नुक्ते नजर से बिगाड़ने वाली चीजें बहुत ज्यादा है। जब यह सूरत हाल है तो इसका मतलब यह हुआ कि दोनों हाथों से अपने बच्चों को बड़ी मजबूती से हमें थामना पड़ेगा, हमें अपने बच्चों की फिक्र करनी पड़ेगी, हमें अपने बच्चों को संभालना पड़ेगा संवारना पड़ेगा। यह तो इसलिए कि तामीर वक्त चाहती है, तामीर तवज्जो चाहती है, तामीर ज्यादा मेहनत चाहती है, और दूसरी इसलिए भी कि तखरीब के असबाब निस्बतन ज्यादा नजर आते हैं, तामीर के असबाब कम नजर आते हैं। आप ये बात याद रखें, दुनिया वाले हम और आप जैसे बहुत सारे ये समझते हैं कि हमने बच्चे को स्कूल में डाल दिया तो बच्चे की तालीम हो गई, नहीं, बच्चे की तालीम तो हो रही है लेकिन बच्चा तालीम के साथ और क्या क्या चीजें सीख रहा है ये हमें मालूम होना चाहिए। ये मुमकिन नहीं, बुराइयों भरे मुआशरे में बच्चे को आप मुआशरे के हवाले कर दें और कहें मेरा बच्चा नेक और साले बन के निकल कर आए, ऐसा नहीं होता है। अलका फिल यम्मी मक्तूफन थुम्मा काल लहू इय्याका इय्याका अन तब्तल्ला बिल माई, शायर कहता है हाथ बांध कर
समंदर में नदी में फेंक देता है, कुएं में डाल देता है और फिर कहता है कि देखो जरा बचो कि कहीं तुम्हारे कपड़े भीग ना जाएं। ऐसे थोड़ी होता है। आप अपने बच्चे को वो तरबियत दीजिए, सिर्फ किसी स्कूल के हवाले, और मैं कहूं सिर्फ किसी मदरसे के हवाले करके भी मुतमईन मत हो जाइए, सिर्फ किसी मकतब के हवाले करके भी मुतमईन मत हो जाइए। आप अपने घर से शुरुआत कीजिए, हर जगह उसकी तरबियत का कुछ ना कुछ एहतमाम कीजिए, यह मामला होना चाहिए। और एक बात मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करने से पहले आप हजरात के सामने कहना चाहूंगा जो बड़ी अहम है। देखिए आज जो उन्वान दिया गया, इस उन्वान को पढ़कर मुझे बड़ी खुशी हुई। आम तौर पर औलाद की तालीम पर बात की जाती है लेकिन तरबियत पर बात नहीं की जाती। तालीम और तरबियत में जरा सा फर्क है। तरबियत तालीम के साथ मजीद कुछ चीजें चाहती है और तालीम कभी तरबियत के बगैर अधूरी रह जाती है। मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि आप बच्चों को तालीम देने की फिक्र बहुत करते हैं, मकतब में भेज रहे हैं तालीम देने की कोशिश कर रहे हैं, मदरसा भेज रहे हैं तालीम देने की कोशिश कर रहे हैं, स्कूल भेज रहे हैं तालीम देने की कोशिश कर रहे हैं। तरबियत यह है कि इस तालीम को उनकी जिंदगी में अमली रुख इख्तियार करने वाला बनाएं आप। वो कैसे बनाएंगे? आप एक मिसाल के तौर पर बच्चे को पंज वक्ता नमाजों का पाबंद बना रहे हैं तो आप उस बच्चे को नमाज पढ़ने का तरीका घर में सिखलाइए। उसे दुआए इस्तिफ्ताह याद है, उसे कुरान में पढ़ी जाने वाली सूरतों के साथ, कुरान के नमाज में पढ़ी जाने वाली सूरतों के साथ नमाज में पढ़ी जाने वाली दुआएं याद है, नमाज से बाकी बाद की दुआएं याद है, उसको सुबह शाम के अजकार उसे याद है। ये आप सीखते हैं, मालूम करती। आप ये भी देखें कि वो बच्चा उस वक्त पर उसको इस्तेमाल कर रहा है। मिसाल के तौर पर आप बच्चे को सुर सिखा देती हैं कि इस्तिंजा के लिए जाते हुए ये दुआ पढ़ना चाहिए, बैतुल खला से निकलते वक्त ये दुआ पढ़नी चाहिए। आप ये भी देखें कि क्या बच्चा जाते आते हुए इनको इन पर अमल कर रहा है। ये है तरबियत। तालीम ये है कि आप बच्चे को बता दें कि ये अदब है और ये दुआ पढ़नी चाहिए। तरबियत ये है कि जब बच्चा बैतुल खला जाए और आए तो आप नजर रखें कि यह हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तालीम यह है कि आप बता दें बेटा सोने से पहले ये दुआएं, ये सूरतें पढ़ी जाती हैं और सोने के ये आदाब हैं। तरबियत यह है कि बच्चा जब सो रहा है, लेट रहा है, तो क्या इसकी पाबंदी कर रहा है, ये आप नोट करें। हमारे समाज के अंदर ये जिनके पास तवज्जो है उनके पास ये कमी है कि इस तालीम को तरबियत के मरहले तक नहीं ला पाते। हमें इस बात पर भी तवज्जो देनी चाहिए कि हमारे बच्चों की तरबियत हो और भरपूर तरीके से तरबियत हो। और हम और आप अगर बच्चों की ऐसी तरबियत कर ले गए तो फिर हमारे बच्चे मुस्लिम रहेंगे। और मैं आखिरी बात इस हवाले से बड़ी अहम रखना चाहता हूं। भाइयों, ये दुनिया दारुल इम्तिहान, यहां बंदों को कई तरीके से आजमाया जाता है। हमारी आजमाइश कैसे हुई? हम बड़े हो गए, हम और आप आज बड़े हैं, हम और आप मां बाप बन गए, हम और आप वालिदैन के दर्जे में पहुंच गए, लेकिन हमारी आने वाली नस्लें, इनकी आजमाइश कैसी होगी अल्लाह ही बेहतर जानता है। इतनी बात कम अज कम आप जान लें, हमारी जैसी आजमाइश हुई जरूरी नहीं कि वैसे ही हो। अल्लाह ना करे ये मुमकिन है कि हमसे ज्यादा सख्त आजमाइश हो, हमारे अपने मुल्क के अंदर हो या मुल्क के से बाहर हो, दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर हो। दुनिया जिस रुख पर जा रही है ऐसे लगता है कि ईमान की पहचान, इस्लाम की पहचान के साथ जीना मुश्किल बना दिया जाएगा। ऐसी कोशिशें की जा रही, अल्लाह से हमारी दुआ है कि ऐसा ना होने पाए, लेकिन ला कद्दर अल्लाह, अल्लाह ताला ऐसा ना करे, हमें उसकी अपनी तक अपने फजलो करम से इस किस्म के मसाइल से आजाद रखे, हमारी नस्लों की हिफाजत करे। अगर इम्तिहान सख्त हुआ तो उधर से इम्तिहान सख्त हो रहा है और इधर से तैयारी कमजोरी हो रही हो तो फिर बच्चों के लिए इम्तिहान अपने दीनों ईमान बचाकर, अपनी दीनी शनाख्त, अपनी इस्लामी पहचान बनाकर बाकी रखकर आगे बढ़ने का ये इम्तिहान किस कदर मुश्किल हो जाएगा। और अल्लाह ना करे अगर कदम डगमगा गए, लग्जिश का शिकार हो गए, तो हम और आप अंदाजा नहीं लगा सकते। हमने अगर अपने बच्चों को दौलत दी, शोहरत दी, वरासत में जायदाद दी, सब कुछ दिया, लेकिन वो ईमान, वो तकवा, वो दीनदारी ना दे सके तो हमसे ज्यादा नादान और ना समझ कोई नहीं हो सकता। आप हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़कर देखिए, इंतकाल से पहले अपने बच्चों को वसीयत करके जाते हैं, पूछ कर जाते हैं कि जरा बताओ मुझे, मेरी तसल्ली करवाओ, बताओ
تم کس کی عبادت کرو گے ما تعبدون من بعدی میرے بعد کس کی عبادت کرو گے وہ توحید وہ تعلیم سکھا کر جاتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگ رہے ہیں گرگڑاتے ہیں وَجْنُبْنِي وَبَنِيَا نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ مجھے اور میرے بچوں کو بت پرستی سے بچا لینا فکر دیکھئے والدین کی فکر دیکھئے سرپرستوں کی کہ کس چیز کی فکر ہونی چاہیے آج ہمارے سامنے مستقبل میں بچوں کی اگلی نسلوں کے دین و ایمان پر منڈلاتے خطرات نظر آ رہے ہیں لیکن ان خطرات کا مقابلہ کرنے جیسے ایمان ویسی توحید ویسا عقیدہ اپنے بچوں کے دل و دماغ میں اتارنے کی فکر ہمارے اندر بڑی کم نظر آتی ہے حاضرین گرامی ضرورت اس بات کی ہے مکتب کی سطح پر گھر میں اور پھر جہاں وہ اسکول یا مدرسہ جہاں جاتے ہیں کالج جہاں جاتے ہیں وہاں سب بچوں کی تربیت کا ایک منظم انتظام ہو اور بچوں کو ایک بھرپور دیندارانہ مزاج دینے کی ہم اور آپ کوشش کریں میں اپنی گفتگو کو لمبی نہیں کرنا چاہتا مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے میں نے کوشش کی کہ اولاد کی تربیت اس وقت ہماری بڑی ہی توجہ کی طلبگار ہے اس مسئلے کو اس اہمیت کو آپ کے سامنے رکھ سکوں اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور سامعین کو خواتین کو سب کو اللہ تعالی کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہماری اولاد کو نیک اور صالح بنائے ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے دنیا میں ہماری نیک نامی کا ہمارے بعد ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور آخرت میں ہماری سرخروئی اور کامیابی کا ذریعہ ہماری اولاد کو بنا دے اللہ ہماری اولاد کی ہماری اگلی نسلوں کی دین و ایمان کی حفاظت فرمائے ان کی اخلاق کی حفاظت فرمائے ان کی دینداری کی حفاظت فرمائے اللہ تعالی ہمیں اور انہیں جب تک اس دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین